Assalamu alaikum, dear students. Today we will discuss the moisture determination in food science. Means in and the moisture determination in different food components. Why moisture content determination is important? Basically, to evaluate most of the materials, moisture determination is the most important and widely used measurement in processing and testing of the foods. We have already discussed about the types of food on the basis of moisture content, stable food, semi-perishable and perishable commodities. They were distinguished on the basis of their moisture content. Since the amount of dry matter in a food is inversely related to the amount of moisture it contains. Right, more the moisture, less will be the dry matter. Moisture content is of direct economic importance to the processor and the consumer, of even greater significance. Right, moisture contents effect on the stability and quality of food. Right, ये मैंने अभी बात आपसे discuss की है कि on the basis of moisture content. There are three major categories of food commodities. Number one, stable, that contain moisture content less than 20%. Second one is semi-perishable, that contain moisture content above 40 to 70. And the perishable, that contain free water content above 70%. And the quality of feed, right? Grain that contains too much water is subject to rapid deterioration from mold growth, heating, insect damage, and sprouting. The rate of browning of the dehydrated vegetables and fruits and of oxygen absorption by egg powder increases with an increase in the moisture content. Moisture determination is of very much importance because deterioration is directly related to the moisture content. Higher the moisture content, higher will be the rate of deterioration in the food. ठीक इसमें हम जो है वो moisture determination इसलिए भी important है कि बहुत सी industrial problems जो हैं वो directly relate करती हैं moisture content of the commodity. In evaluation of the materials balance of the processing losses for optimum processing of the foods, that is milling of cereals. हमने ये already discuss किया हुआ है कि जब हम cereals को mill करते हैं तो cereal milling की optimization जो है वो एक particular जो है वो moisture content के ऊपर जैसे हम जो है जब ग्रेन्स की मिलिंग करते हैं तो बहुत बार जो स्टोरेज होती है वो 12.5% पे होती है वीट ग्रेन्स की, लेकिन इसकी मिलिंग हम करते हैं 16% बाय कंडीशनिंग, क्योंकि 16% पे वीट की मिलिंग से उसकी प्रॉपर फ्रैक्शंस अचीव हो सकती हैं जो हमें रिक्वायर्ड होती हैं. मिक्सिंग ऑफ द डो टू ऑप्टिमम कंसिस्टेंसी एंड प्रोडक्शन ऑफ ब्रेड विद द बेस्ट ग्रेन टेक्सचर एंड फ्रेशनेस रिटेंशन. Moisture content must be known in determining the nutritive value of the food, in expressing results of the analytical determination of a uniform basis, and in meeting compositional standards or laws. इसकी example हम ऐसे दे सकते हैं कि हमारे पास एक law है कि milk जो है उसमें mostly cow milk जो है उसमें percentage of water जो है वो vary करती है इस तक. इसके अलावा जो हमारे market में processed milk आता है उसके SNF जो है वो 18% होने चाहिए. अब SNF 18% मतलब ये कि बाकी का उसमें वाटर होना चाहिए. ये लॉ है, ये स्टैंडर्ड लॉज हैं हमारे, इसलिए मॉइस्चर कंटेंट जो है ये स्टैंडर्ड्स और कॉम्पोजिशनल स्टैंडर्ड्स और लॉ को डिफाइन करने के लिए भी यूज होते हैं. फाइनली इट इज ऑफन डिजायरेबल टू वे सैंपल्स फॉर एनालिटिकल डिटरमिनेशन ऑन गिवन मॉइस्चर बेसिस. दिस इज स्पेशली इंपॉर्टेंट इफ द मेजर्ड This is specially important if the measured analytical parameter does not vary in a linear or simple manner with an increase in the dry matter content. Moisture here are some moisture contents of the food. ये जो है already established हैं facts के इन चीज़ों के अंदर जो हैं वो जैसे milk, non-fat milk and buttermilk. इसमें 87 to 91%
तक वेरी करता है वाटर कंटेंट। ड्राई मिल्क पाउडर्स जो हैं उनमें 4% तक वाटर पाया जाता है। चीज़ में रेंज है, ठीक है, कम भी होते हैं और ज़्यादा भी होता है मॉइस्चर कंटेंट, 40% इन चेडर टू 75% इन कॉटेज चीज़, यानी जो सॉफ्ट चीज़ हैं हमारे पास उनमें मॉइस्चर कंटेंट हाई होता है। यहाँ भी हम जब चीज़ को क्लासिफाई करते हैं ऑन द बेस ऑफ टेक्सचर, सॉफ्ट, मीडियम एंड हार्ड, वो भी मॉइस्चर कंटेंट के बेस पर करते हैं। बटर कंटेन 15%, क्रीम 60-70%, आइसक्रीम एंड शरबत 65%, प्योर ऑयल्स एंड फैट्स प्रैक्टिकली हैविंग नो वाटर इन देम। फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स, लेट्स टॉक अबाउट देम। प्रोसेस्ड लिपिड रिच मटीरियल लाइक मार्जरीन 15% एंड इन मेयोनीज 40%। आई थिंक इट्स अ extension of the last slide, that's why here they have discussed the processed lipid material 15% in margarine and mayonnaise to 40%. Some fresh fruits contain 90% water in the edible portions. We can talk about apple, particularly citrus, particularly pomegranate. Melons contain 92-94% water. And when you talk about veggies, cucumber contain practically 99% water and only 1% dry matter. Citrus contain 89% of moisture content, rest 11%, maybe some organic solvents or organic material, and various berries 81-90%. Most raw tree and vine fruits 83-87% water. Ripe guavas 81%, ripe olives 72-75%, avocados 65%, commercial drying fruits 25%, fresh fruit juices and nectars 85-93% water. Cereal products. Cereals are characterized by low moisture content, whole grains 10-12% water. Breakfast cereals, equal or less than 4%. Macaroni, basically cereal and cereal products. This explanation is of cereal and cereal products. Macaroni normally contain 9% water. Milled grain products, that also called as grain fractions, flour, grits, semolina, germ. The water ranges in them is 10-13%. Baked cereals, pies are rich. Baked cereals and pies, because they are made up of dough. And dough is always made when you add water in the flour. 23-59% water. Bread and rolls are intermediate food products, 35-45% and 28% respectively. Like in bread, there will be 35-45% water content, while in rolls, 28% water is present. Crackers and pretzels are relatively dry, 5-8%, because they are mostly, crackers and pretzels are mostly fried items. That's why they contain this less amount of water. Ripe raw nuts, 3-5% water, or less even. Fresh chestnuts, 53%, and chestnut commonly known as sanghada, jo jise hum sanghada bolte hain, wo chestnut ki usme aata hai category ke, usme given 53% water hota hai. Meat and meat products, moisture content of meat and fish depend primarily on the fat content. Higher the fat content, higher will be the moisture content. राइट, क्योंकि जो प्रोटीन है इट कैन नॉट रिटेन वाटर टू दैट मच. ये फैट होता है जिसके साथ वाटर प्रेजेंट होता है, एंड वेरी टू अ लेसर डिग्री विद द एज, सोर्स एंड ग्रोथ सीजन ऑफ द एनिमल और फिश. मतलब एनिमल और फिश जो है, यानी मीट है, उसमें एज पे और किस सोर्स से आया है ये भी इतना ज़्यादा डिपेंड नहीं करता. हाँ, ये है कि जिन एनिमल्स और एनिमल्स में फैट की क्वांटिटी ज़्यादा है, उनमें मॉइस्चर की क्वांटिटी भी ज़्यादा होगी. यानी दे आर टेलिंग अस मॉइस्चर कंटेंट ऑफ मीट एंड फिश डिपेंड ऑन फैट कंटेंट ऑफ दैट पर्टिकुलर
पार्ट ऑफ द एनिमल आर द पर्टिकुलर टाइप ऑफ द एनिमल आर एनिमल ऑफ पर्टिकुलर एज, राइट, उसमें फैट कंटेंट कितना है, ये इस पे मेनली डिपेंड करता है, उसकी एज सोर्स और ग्रोथ सीजन पे डिपेंड करता है। मॉइस्चर कंटेंट रेंजेस फ्रॉम 50 to 70%, जैसे आप मैं जो है वो मिल के अराउंड 70% वाटर से बने हैं, इसी तरह जो है एनिमल्स दे आर ऑल्सो, बट सम ऑर्गन्स मे कंटेन अप टू 80% ऑफ वाटर। द मॉइस्चर कंटेंट ऑफ सॉसेजेस वेरीड वाइडली। वाटर इन पोल्ट्री मीट्स इज 50% बिकॉज फैट कंटेंट इज ऑल्सो लो इन पोल्ट्री मीट्स, राइट। अभी ये भी कहा गया है कि इन सम ऑर्गन्स में कंटेन अप टू 80% ऑफ वाटर, लाइक द पार्ट वेयर विच कंटेन मोस्टली होलो कैविटीज लाइक स्टमक, उसमें वाटर, इसके अलावा जहाँ एब्जॉर्प्शन होती है वहाँ पे किडनीज के अंदर, फाइन। फ्रेश एग्स हैव अबाउट 75% ऑफ वाटर एंड ड्राइड एग्स अबाउट 5% वाटर, ठीक है। इट्स अ गुड पीस ऑफ इंफॉर्मेशन दैट फ्रेश एग्स हैव अबाउट 74% ऑफ वाटर। नाउ बेसिक कंसिडरेशन फॉर इन मॉइस्चर कंटेंट डिटर्मिनेशन। द मेथड वी यूज मोस्टली, सूटेबिलिटी ऑफ मेथड इज वेरी मच इम्पॉर्टेंट। We being food scientists mostly try के हमारे पास accurate, rapid और simple methods of moisture determination हो, जो तमाम तरह के food materials के ऊपर जो हैं वो apply हो जाएँ, but are continuously sought, like ये अभी भी deficient area है कि एक ही method हो जो कि accurate भी हो, rapid भी हो, simple भी हो और moisture determine हो जाए तमाम foods की। एक्चुअली प्रैक्टिस में जो गाइडिंग प्रिंसिपल है मेनली उसमें ये होता है कि हाईएस्ट मॉइस्चर वैल्यूज जो हैं वो हमें दी। असल में सिंपल, हम क्या करते हैं कि जब भी हमने किसी फूड कंटेंट का मॉइस्चर डिटरमिन करना होता है, हम क्या करते हैं, हम उस अभी सब्जेक्ट दैट एट हाई टेम्परेचर, और अच्छा अब होता ये है कि जो उसमें वेट लॉस को हम मेजर कर लेते हैं। मैंने आपसे पहले भी ये बात डिस्कस की है कि प्रॉक्सिमेट एनालिसिस या जो न्यूट्रिशनल एनालिसिस हम करते हैं वो मोस्टली अप्रॉक्सीमेट वैल्यू देते हैं। जैसे नाइट्रोजन प्रोटीन में हम परसेंट नाइट्रोजन देते हैं, इसी तरह हम फैट जब डिटरमिन करते हैं क्रूड फैट, तो उसमें नॉर्मली तमाम के तमाम वो वाले कंटेंट जो के ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में डिसॉल्व हो जाते हैं वो सिर्फ फैट नहीं होती, उसमें और बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो उस कैटेगरी में आती हैं। इसी तरह हम जब मॉइस्चर डिटरमिन करते हैं तो वेट इन लॉस इन वेट देखते हैं। अब लॉस इन वेट सिर्फ वाटर का नहीं होगा वहाँ पर, ठीक है, बहुत सारे वोलेटाइल कंपाउंड्स होंगे जो के वाटर के साथ चले जाएंगे, इसके अलावा कुछ डिकम्पोजिशन भी होगी हल्की फुल्की सी, तो ये जो हमारे पास आता है इसके अलावा बहुत स्ट्रॉन्गली जो एब्जॉर्ब्ड वाटर होगा या केमिकली बाउंड वाटर होगा हम उसकी एस्टिमेशन भी नहीं ले सकते। सो जनरली जो चीज़ हम कंसीडर करते हैं वो रिप्रोड्यूसिबिलिटी एंड प्रैक्टिबिलिटी ऑफ द मेथड, यानी उसमें सादगी हो, आसानी हो, आसान सा अप्रेटस हो और जल्दी जल्दी रिजल्ट्स दे दे, हैव बीन द इम्पॉर्टेंट। ये हमारे पास वो फैक्टर हैं, सिंप्लिसिटी, कन्वीनियंस ऑफ अप्रेटस एंड रैपिडिटी। जनरली द रिप्रोड्यूसिबिलिटी एंड प्रैक्टिबिलिटी ऑफ अ मेथड, simplicity, convenience of the apparatus and rapidity have been the important factors in the selection of an analytical method of water determination. Now, the most important part, the less the emphasis is placed on the accuracy of water determination, accuracy of water determination, because that's why we call it proximate analysis. अप्रॉक्सीमेट एनालिसिस, जिसमें हम पानी के कौन एक एक्यूरेट अमाउंट हमें यहाँ पता नहीं चलती। बेसिक कंसिडरेशन, कमर्शियल प्रोडक्ट्स रिप्रोड्यूसिबिलिटी इज ऑफ मेजर इम्पॉर्टेंस इन द कंट्रोल ऑफ प्रोसेसिंग प्रोसीजर एंड इन द स्टैंडर्डाइजेशन। फूड स्टेबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, फूड स्टेबिलिटी में हम ये देखते हैं कि यूजफुलनेस एंड वैलिडिटी ऑफ सिंपल एंड रैपिड मॉइस्चर डिटरमिनेंट्स depend on the calibration against standard and accurate reference method. Difficulties encountered in developing such reference methods
can be best be understood by considering the manner in which water is held by the various food components. सबसे पहले ये जानना है कि free water कितना है, absorbed कितना है और जो केमिकली बाउंड है वो कितना है. अगर हमें ये पता चल जाता है तो हम फ्री वाटर को रिमूव करने के लिए, जैसे जब हम मिल्क में डिटरमिन करते हैं वाटर कंटेंट, तो जो मोस्ट ऑफ द वाटर होता है सैंपल में से वो वाटर बाथ में ड्राई करते हैं. ठीक है, जब वो कंसनट्रेटेड रह जाता है, स्लरी रह जाती है, फिर हम उसको ओवन में प्लेस करते हैं और उसको टेम्परेचर दे के तो डिटरमिन कर लेते हैं. नेक्स्ट हमारे पास है फॉर्म्स ऑफ वाटर. जो मैं ऑलरेडी बता रही हूँ आपको कि वाटर में अकर इन फूड्स इन एटलीस्ट थ्री फॉर्म्स, फ्री वाटर, फिजिकली बाउंड वाटर और एड्सॉर्ब्ड वाटर. थर्ड वन इज़ केमिकली बाउंड. अब ये क्लासिफिकेशन हमें जो है वो दो कन्वीनियंट, लेकिन ये बड़ी आर्बिट्रेरी है. ये मतलब हमें इसको क्वांटिटेटिवली अगर हम मेजर करना चाहें कि इसमें फ्री वाटर कितना है, फिजिकली बाउंड कितना है, केमिकली, इट्स ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल. राइट, हमें जो हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो अप्रॉक्सीमेट होगा इन तीनों तरह के पानी का, और बहुत सारे वॉलेटाइल कंपाउंड्स भी उनके अंदर आ जाएंगे. नाउ ड्राइंग मेथड्स, हम जो वाटर के लिए वाटर मॉइस्चर डिटरमिनेशन के लिए मेथड यूज़ करते हैं उनमें ड्राइंग मेथड्स. द प्रोसीजर्स फॉर डिटरमिनिंग द मॉइस्चर कंटेंट स्पेसिफाइड इन फूड स्टैंडर्ड जनरली इन्वॉल्व थर्मल ड्राइंग मेथड्स. द मटीरियल इज हीटेड अंडर केयरफुली स्पेसिफाइड कंडीशन. द लॉस ऑफ वेट इज टेकन एज द मेजर ऑफ द मॉइस्चर कंटेंट ऑफ द सैंपल. द डिटरमिनेशन ऑफ द मॉइस्चर फ्रॉम द लॉस ऑफ वेट ड्यू टू हीटिंग necessarily involves an empirical choice of the type of the oven and the temperature and length of the drying. Now it depends के हमारे पास जो है जो हम moisture determination कर रहे हैं हमारे पास जो है वो कौन सी किस method से करेंगे. ये हमने तो जो है वो मॉइस्चर रिमूव करना है, अब किस मेथड से करेंगे, उसमें कितना टाइम देंगे, इसमें डिपेंड करता है कि आपके पास प्रोडक्ट कौन सा है और आपके पास. और ये अगेन जो है वो एक अप्रॉक्सीमेट वैल्यू देगा मॉइस्चर कंटेंट की. ड्राइंग मेथड नॉर्मली जो होते हैं वो सिंपल होते हैं, रिलेटिवली रैपिड होते हैं, एक लार्ज नंबर ऑफ सैंपल्स जो हैं उनको कर देते हैं एज़ कंपेयर टू अदर मेथड. प्रेफर्ड प्रोसीजर फॉर मैनी फूड एनालिस्ट्स. In an ideal drying procedure for the determination of water, weight losses should result from quantitative and rapid volatilization of water only. अगर ideal condition देखी जाए तो सिर्फ weight loss होना चाहिए water का and rapid volatilization of water only. Practice heating of a moist organic substance also causes volatilization of other absorbed materials and of gaseous products formed by irreversible थर्मल डिकम्पोजिशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपोनेंट. ऐसी डिकम्पोजिशन हो और लॉस ऑफ वेट हो जो उसके वॉलेटाइल कंपाउंड्स हैं उसका, और फिर वो इरिवर्सिबल होता है. दिस चेंजेस डू नॉट बिगेन एट अ स्पेसिफाइड और फिक्सड टेम्परेचर एंड अकर एट ऑल टेम्परेचर्स एट वाइड. अभी यहाँ पर जो बात है वो बड़ी इम्पॉर्टेंट है कि हम जो है ये जो चेंजेस आती हैं, ये जो रिमूवल ऑफ मॉइस्चर होता है या रेट एट विच मॉइस्चर कैन बी रिमूव फ्रॉम द सरफेस ऑफ द सॉलिड सरफेस इज अ फंक्शन ऑफ वाटर वेपर प्रेशर एंड ऑफ द ड्राइंग टेम्परेचर. वाटर कैन बी डिटर्मिंड एट एनी टेम्परेचर प्रोवाइडेड द पार्शियल वेपर प्रेशर इन द एयर अबव द सॉलिड फेज इज लोअर देन द These changes. Okay. The rate at which moisture can be removed from the surface of a solid phase is a function of the water vapor pressure and of drying temperature. Water can be determined at any temperature provided the partial vapor pressure in the air above the solid phase is lower than the vapor pressure of the water in the sample. It's very simple. Let आप जो है वो इवन 30 डिग्री 40 डिग्री सेंटीग्रेड पे जहाँ पर मिनिमम जो है वो इफेक्ट हो सकती है केमिकल कॉम्पोजिशन ऑफ योर सब्सटेंस, आप उस पर भी ड्राई कर सकते हो. जस्ट आपका जो है वो आपने वेपर प्रेशर का डिफरेंस होता है ना. ऑफ कोर्स अगर आपके इन्वायरमेंट का जो वेपर प्रेशर है वहाँ पर जो है वो ह्यूमिडिटी लेस होगी एज कम्पेयर टू द वेपर प्रेशर ऑफ वाटर विद इन द सैंपल,
तो ऑफ कोर्स वो इवेपोरेशन का प्रोसेस जो है वो 30-40 डिग्री सेंटीग्रेड पर भी होता रहेगा। सो आपने क्या करना है, फॉर एक्यूरेट मॉइस्चर मेजरमेंट टेंडेंसी इज टू ड्राई फूड्स एट द लोएस्ट पॉसिबल टेम्परेचर। उससे क्या होगा कि जो आपके दूसरे वोलेटाइल सब्सटेंसेस हैं ना वो नहीं उनका वो जो है वो डिकम्पोज होकर जो है वो रिमूव नहीं होंगे। फिर आपके जो है वो दूसरे उसके अंदर ऑर्गेनिक कंपाउंड जो हैं उनकी डिकम्पोजिशन मिनिमम होगी। प्रैक्टिकल कंसिडरेशन डिक्टेट सेलेक्टिंग टेम्परेचर एट विच द डिकम्पोजिशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड इज मिनिमाइज बट एट विच द टाइम रिक्वायर्ड फॉर क्वान्टिटेटिव ड्राइंग इज नॉट अनड्यूली प्रोडक्ट। मतलब अगर आप बहुत लंबे अरसे के लिए भी रखते हैं ना तो स्पॉइलेज के चांसेस होते हैं, इसलिए आपने एक टाइम और टेम्परेचर ऐसा सेट करना है अकॉर्डिंग टू योर प्रोडक्ट के मिनिमम डिकम्पोजिशन एंड मिनिमम टाइम। इसमें जो है वो आपकी प्रोडक्ट जो है उसका मॉइस्चर कंटेंट डिटरमिन हो जाए। नाउ फैक्टर्स जो ड्राइंग ओवन्स के अंदर जो हैं वो इफेक्ट करते हैं, टेम्परेचर होता है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी ड्राइंग चेम्बर के अंदर, वैक्यूम इन द ड्राइंग चेम्बर, डेप्थ एंड पार्टिकल साइज ऑफ सैम्पल। अगर बहुत थिक किस्म का आपने बेड बना के अपनी प्रोडक्ट का रख दिया है तो उसके अंदर से केस हार्डनिंग जो होती है ना वो हो जाती है कि बाहर से ड्राई हो जाता है अंदर से वो वेट ही रहता है, तो एक यूनिफॉर्म जो है वो मॉइस्चर रिमूवल नहीं होता। इसलिए डेप्थ जो है और पार्टिकल साइज है सैम्पल का, उसकी आपने बेड डेप्थ जो है सैम्पल की वो कम करनी है और पार्टिकल साइज जो है वो भी उसका कम होना चाहिए। ड्राइंग ओवन कंस्ट्रक्शन कैसी है और नंबर ऑफ सैम्पल्स इन द ओवन ज़्यादा होंगे तो आपको ऑब्वियसली जो है वो उसी तरह से उसके अंदर एयर सर्कुलेशन और सारा कुछ जो है वो पोजीशन ऑफ द सैम्पल इन द ओवन, कुछ जहाँ पे डायरेक्ट हीट पड़ रही होती है वहाँ पर जो है वो जल्दी ड्राई हो जाता है, ये भी डिपेंड करता है। ओके, कंस्ट्रेंट्स क्या हैं मॉइस्चर डिटर्मिनेशन की, क्या क्या हो सकती हैं? एक तो हो सकता है कि नॉन यूनिफॉर्म सैम्पलिंग, आपने एक जो है वो 100 टन के साइलोज में से जो है 100 टन के साइलोज में से आपने मॉइस्चर डिटरमिन करना है वीट का, तो आप क्या करेंगे कि आप जो है उसकी अगर ऊपर वाली जगह से सैम्पल ले लेंगे 10 ग्राम का, अगर अब तो मिडल वाले सैम्पल को रिप्रेजेंट नहीं करेगा, प्रॉपर रोटेशन आपकी जिस सैम्पल में से आपने जो है वो मॉइस्चर कंटेंट डिटर्मिनेशन करनी है आपने उसकी उस सैम्पल की यूनिफॉर्मिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या वो एक्चुअल जिस लॉट का आप मॉइस्चर कंटेंट डिटर्मिन कर रहे हैं क्या वो एक्चुअली इसको डिपिक्ट कर रहा है? सेकंड, इन्वायरमेंटल मॉइस्चर एब्जॉर्प्शन बिफोर एसे। समटाइम ये होता है कि आप प्रोडक्ट लेते हैं जिस साइलोज में से उसका मॉइस्चर कंटेंट तो जो है वो मुनासिब होता है, ठीक है, लेकिन जब लेकर आप जो हैं वो उसको आते हैं लैब में, लैब की अगर ह्यूमिडिटी ज़्यादा होगी तो सरफेस जो है वो वाटर एब्जॉर्ब कर लेगी और आपको रॉन्ग वैल्यू आएगी। सेकेंड जो है इन्वायरमेंटल मॉइस्चर एब्जॉर्प्शन आफ्टर एसे, मिनिमम कॉम्पोजिशनल चेंजेस शुड टेक प्लेस वाइल प्रिपेयरिंग द सॉलिड सैम्पल ऑफ द एसे। समटाइम ये होता है कि आप प्रोडक्ट का साइज रिडक्शन करते हुए उसको पाउडर बनाते हुए या उसके अंदर, फॉर एग्जांपल इसकी मैं देती हूँ कि कोई शुगर कॉर्न अगर आपने किसी करनी है तो आप जो है वो उसको साइज रिडक्शन करते हुए वहाँ पर हीट प्रोडक्शन हो जाती है और कॉम्पोजिशन जो है वो उसकी चेंज हो जाती है और कॉम्पोजिशनल चेंजेस तो रिक्वायर्ड नहीं होती ना। तो मिनिमम हीटिंग ड्यूरिंग सैम्पल ग्राइंडिंग, क्योंकि ग्राइंडिंग सैम्पल ग्राइंड करने से भी कंपोजिशन जो हीट प्रोड्यूस होती है उससे भी कंपोजिशन चेंज हो जाती है। फॉर एग्जांपल जब ये चाइना चक्की के ऊपर आप आटा पिसवाते हैं तो वो गर्म होता है तो मोस्ट ऑफ द फाइबर उसके अंदर बर्न हो जाता है। सैम्पल वेट शुड नॉट एक्सीड 5 ग्राम। इन लिक्विड ड्राइंग फर्स्ट ड्राई इन सम वाटर बाथ एंड व्हेन कंसंट्रेटेड स्लरी ऑब्टेन देन इन ओवन। यूनिफॉर्म स्प्रेडिंग एंड डेप्थ ऑफ द बेड्स इज वेरी मच इंपॉर्टेंट, ऑलरेडी टोल्ड यू। Now air oven drying, two types of air oven dryings are mostly used. One is convection type ovens and second one is forced draft ovens. Generally preferred one होते हैं forced draft oven, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा accommodative होते हैं
और डिज़ायर टेम्परेचर रैपिडली अटेन कर लेते हैं. प्रिंसिपल क्राइटेरियन ऑफ द सुटेबिलिटी ऑफ एन ओवन इज प्रिसीजन ऑफ द कंट्रोल एंड यूनिफॉर्मिटी ऑफ द टेम्परेचर एट डिफरेंट पोजिशन इन द ओवन. अ गुड ओवन शुड हैव अ थर्मो रेगुलेटरी ऑफ 0.5 डिग्री सेंटीग्रेड और लेस दैट विल मेंटेन इट्स सेटिंग विदाउट रिक्वायरिंग कॉन्स्टेंट एडजस्टमेंट. And the variations of temperature with position in the oven can be minimized by mechanical circulation of the air in the oven. The oven holds 10 gram samples in flat, tiered dishes. ये method है इसमें determination का. After a specified drink here, each dish is again weighed without removing from the oven or cooling. And then the moisture is indicated on an illuminated scale. Its precision, relative speed and convenience have made this oven popular for the determination of moisture in various foods. Hence, the air oven are most widely used in food industries for moisture determination. The instrument is useful also for determining the drying rate of foods at various temperatures. Second one is vacuum oven method. Why vacuum oven method is good? Because the moisture determination by drying in a vacuum oven is a close and reproducible estimate of true moisture content. Because most of the time the temperature in vacuum oven methods is low. Many biological material, most of the water can be removed with relative ease, but removing the last 1% is difficult. This residual water can be removed more easily, more rapidly, and with less overall change of the organic components by drying under vacuum than by other methods. This is the beauty of this method. The UEL vacuum oven method involves drying to constant weight at a pressure below 50, preferably 25 millimeter of mercury. Drying to the constant weight requires rather long periods for most foods. In cereals, practically constant weight can be attained within 16 hours. But because cereals are not perishable commodities, so we can use this for cereals for a longer period of time. Drying temperatures specified for most vacuum oven methods are 98 to 102 degrees centigrade, indicating an accuracy of plus minus 2 degrees centigrade. Mercury in glass thermoregulators with suitable relays provide much better accuracy, maintain their setting, and get trouble-free operations. Food rich in levulose must be dried at 70. Exactly. Jin foods ke andar glucose ya sugars maujood hoti hain, unko 70 degree centigrade se kam pe karna chahiye, because unme sugars jo hain wo caramelize hokar decompose ho sakti hain aur aap कि आपका जो एक्चुअल सैंपल है वो एक्चुअल मॉइस्चर कंटेंट नहीं देगा. यूजिंग अ 0.5 इंचेस एल्युमिनियम शेल विद गुड कॉन्टैक्ट विद द वॉल सब्सटेंशियली इंप्रूव्स द यूनिफॉर्मिटी ऑफ टेम्परेचर एंड हीट ट्रांसफर इन वैक्यूम ओवन्स. अनदर मेथड इज यूज्ड इज कॉल्ड एज इंफ्रारेड ड्राइंग. इट्स वेरी इफेक्टिव, इन्वॉल्व्स पेनिट्रेशन ऑफ हीट इनटू द सैंपल बीइंग ड्राइड. Infrared drying can shorten the drying time to 12-33% of the that required in conventional drying. Right? जो कम टाइम है ना, हमारी पहले बताया गया है कि एक्यूरेसी रैपिडिटी बहुत इंपॉर्टेंट है एक्यूरेसी के साथ साथ, ठीक है. तो साइंटिस्ट जो हैं वो दे आर स्टिल स्ट्राइविंग फॉर द बेस्ट मैथड्स. इसलिए जो है ये इंफ्रारेड ड्राइंग जो है इट्स अंदर मेथड. इंफ्रारेड ड्राइंग जो होती है ना, इसकी एक टाइम, एक तो टाइम लेंथ जो है शॉर्ट कर देती है. अच्छा कैसे? एंड इंफ्रारेड 250 to 500 वॉट लैम्प इज यूज, द फिलामेंट ऑफ विच डेवलप्स टेम्परेचर ऑफ 2000 to 2500 केल्विन. द डिस्टेंस ऑफ द इंफ्रारेड सोर्स फ्रॉम द ड्राइंग मटेरियल इज क्रिटिकल पैरामीटर, बिकॉज डोज प्रॉक्सिमिटी में कॉज सब्सटेंशियल डीकम्पोजिशन. एग्जैक्टली. अब ये करना है कि आपका जो सोर्स है जो प्रोड्यूस कर रहा है वो इंफ्रारेड, उससे कितने फासले पर आपने प्रोडक्ट, क्योंकि अगर प्रॉक्सिमिटी होगी यानी नज़दीक आ जाएंगी दोनों वो प्रोडक्ट जो है रेडिएशन के, तो ऑफकोर्स फिर वो जो टेम्परेचर जो कहा जाता है ना कि वो जिस टेम्परेचर से उसने ड्राई करना है वो कमी ज़्यादती हो सकती है उसमें.
distance of about 10 centimeter is recommended. Thickness of the dried material should not exceed from 10 to 15 mm. यहाँ भी जो है वो depth of the bed आ गई है कि depth of bed जो है वो 10 to 15 millimeter से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए. Next method, drying times under optimum condition are up to 20 minutes for meat products. ये देखें मीट प्रोडक्ट 20 मिनट्स में ड्राई आपको मॉइस्चर कंटेंट दे देते हैं एंड अप टू 25 मिनट्स फॉर बेक्ड प्रोडक्ट्स विद ग्राउंड ग्रेन 10 मिनट ओनली जो कि जनरली सेटिस्फैक्ट्री है. सैम्पल साइज 2.5 से 10 ग्राम तक होता है डिपेंडिंग ऑन एक तो मॉइस्चर कंटेंट कितना है और फिर फूड कौन सा है. इंफ्रारेड ड्राइंग इक्विपमेंट्स आर अवेलेबल इक्विप्ड फोर्स्ड वेंटिलेशन एंड कनेक्टेड टू टॉर्शन बैलेंस विद इंडिकेटर स्केल टू रीड मॉइस्चर कंटेंट डायरेक्टली. ये ऑटोमेटिक टाइप होते हैं ठीक है. आप इसके अंदर सैंपल रखते हैं. ये इंटरनल जो इसका प्रोसीजर है वो आपको पिछली स्लाइड में बताया गया है कि वो जो है इतना केल्विन टेम्परेचर जो है वो हो प्रॉक्सिमिटी ना हो इसी को मद्देनज़र रखते हुए एक ऑटोमेटिक मॉइस्चर एनालाइजर टाइप जो है वो बनाया जाता है जिसके अंदर जो है वो बैलेंस भी होता है और स्केल ऑटोमेटिकली मॉइस्चर कंटेंट रीड कर देता है. Next is microwave drying. There have been many studies on the use of microwaves for the rapid termination of the hot. लेकिन जो मेरा ख्याल है वो ये कि इसमें normally temperature control नहीं होता. Temperature control नहीं होगा तो जो है वो microwave में जो अगर temperature control नहीं होता तो फिर जो है वो product spot burning हो सकती है उसकी. Method has undergone considerable development and gained considerable acceptance. According to study, 6 to 8 minutes are required to dry 10 gram sample of meat in a compact microwave oven with the power input of 100 watt. It's even more efficient as compared to infrared radiations. Analytical microwave ovens with built-in balances, digital displays and microcomputers to calculate moisture are available commercially. Right? बहुत सारे ऐसे कमर्शियली अवेलेबल मॉइस्चर एनालाइजर हैं जिसमें माइक्रोवेव ड्राइंग जो है वो की जाती है और उससे ऑटोमेटिक डिटरमिनेशन ऑफ मॉइस्चर हो जाती है इन सैंपल्स. दे कैन ड्राई 5 to 10 ग्राम सैंपल्स स्प्रेड ऑन ग्लास फाइबर फिल्टर पैड्स विद इन 3 to 4 मिनट. सिंपल. थैंक यू वेरी मच. एंड लेट्स समराइज टुडेज लेक्चर. Moisture is a very important parameter to classify the food components, and the determination of moisture content within food commodities is again a very important task. There are different methods in which moisture is determined within, but the most important the good methods are those which provide accurate, rapid and simple methods of determination for determination of the moisture content. We have discussed that in what forms moisture is present in the food. It can be free water, physically bound water, chemically bound water. And the drying method utilized to determine the moisture most commonly are air oven drying, air vacuum oven drying, infrared drying, and microwave drying methods. Thank you very much.